अपने प्रेमी, देखो महादेव जी के कई प्रकार के उपासक है। एक तो है अवधूत कोटि के, एक है अघोरी कोटि के, एक है आचार्य कोटि के, और एक है प्रेमी जन। प्रेमी मिलना अलग बात है, ज्ञानी मिल जाएंगे, अवधूत कोटि के मिल जाएंगे, अघोरी मिल जाएंगे, लेकिन जो शिव जी से प्यार करते हैं वो तो बहुत ही मतलब बिरले ही होंगे। तो इसलिए ऐसा नहीं कि नहीं है, बहुत एक से एक प्रेमी। हम चूंकि वहाँ घाटों में रहे ना, तो घाटों में सब महात्माओं के दर्शन होते, एक से एक प्रेमी महात्मा, हजारों प्रेमी महात्मा है।